आराम से देखो, उसमें सामान है, नहीं गिर जाएगा। अरे यार भाई ना करे भाई। देखो इसमें नहीं लगा है ना, अब इसमें ये लगेगा कैसे? ठीक है, ये लगाया कैसे जाएगा? स्लॉट है, इसके नीचे स्विंग मोटर लगा है, समझ गए ना? ये इसकी मेन लीड है, इसका डिस्प्ले यहाँ है। देखो ये है इसका डिस्प्ले, और इसका डिस्प्ले पॉलीथीन में रहा होगा, हो गया। ये इसका न्यूट्रल हो गया, ये इसका पेज हो गया। इसमें न्यूट्रल पेज की सप्लाई आएगी, एसी चालू होगी, ठंडी ठंडी हवा का आनंद लेगी।